ये जी गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन आती थी और गाड़ी की अलाइनमेंट आउट होती थी। ये इस गाड़ी के एंड हैं, ये इस गाड़ी के बॉल जॉइंट है और ये जेड लिंक है। ये तीनों ख़राब हो गई। ये देखें जेड लिंक जो है बिल्कुल फ्री हो गई है जेड लिंक। ठीक है, अभी जेड लिंक भी चेंज करेंगे। इसके बॉल जॉइंट भी ख़राब हैं, ये देखें ये बॉल जॉइंट चेंज करेंगे और इसके एंड जो है ये भी ख़राब है। ये तीन चीज़ें हम करेंगे चेंज। ये देखें ये न्यू है, ये बिल्कुल ठीक काम कर रही है। इसके बाद ये बॉल जॉइंट हम न्यू डाल दें, ये भी देखें ये टाइट है। ठीक है, इसके बाद जेड लिंकें हैं, जेड लिंकें भी हम नहीं डाल रहे हैं, जिससे गाड़ी की ये नीचे से वाइब्रेशन आवाज़ें ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपकी गाड़ी के साथ मसला है तो आपने ये चीज़ें करनी है चेंज, इंशाल्लाह गाड़ी क्लियर हो जाएगी। अलशी ऑटो केयर, EFL एक्शन कार, ऐसी गुजरवाला रोड, जना चौक, हाफिज़ाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।